शायद ही कोई ऐसा होगा जिसे दही भल्ले की चाट ना पसंद हो। इसलिए आज हम भी बना रहे हैं अपने किचन में रुई जैसे एकदम सॉफ्ट दही भल्ले, जो खाने में है इतने स्वाद कि बनते ही खत्म हो जाएंगे। साथ ही मैं आपको दूंगी एक सुपर टिप जिससे आपके भल्ले बहुत ही स्पॉन्जी, सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे। और यकीन मानिए, एक बार आप ये भल्ले की चाट बना लेंगे तो आप मार्केट की भल्ला चाट खाना छोड़ देंगे। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं रेसिपी। दही भल्ले को लोग दो तरीके से बनाते हैं, एक सिर्फ उड़द दाल से और एक उड़द दाल और मूंग की दाल दोनों को मिक्स करके। बट आज हम अपने किचन में सिर्फ उड़द दाल से बना रहे हैं ये सॉफ्ट स्पॉन्जी दही वड़ा। इसके लिए मैंने 1 कप उड़द की धुली हुई दाल को रात भर अच्छे से धो के पानी में भिगो के रख दिया। दाल फूलने के बाद इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और एक स्मूथ पेस्ट बना के रेडी करेंगे। पेस्ट बहुत वाटरी नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे है सारी मेहनत। इस दाल के बैटर को एक फैले हुए बर्तन में हम निकालेंगे ताकि हमको इसको फेंटने में आसानी हो। हमें इसे एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। एक डायरेक्शन में फेंटने से ना इसमें जो एयर है, हवा है, वो अच्छी बनती है, जिससे ये बहुत ही लाइट और फूल जाता है बैटर। एक ही डायरेक्शन में लगातार चलाते हुए हम इसको फेंट रहे हैं। इसको फेंटने में तकरीबन मुझे 10 से 12 मिनट लगे। थोड़ा मेहनत का काम है। बस यही एक वो सुपर टिप है जो मैं आपको आज देने वाली हूँ। जब तक ये दाल अच्छे से फिटेगी नहीं तब तक आपके दही बल्लों में वो जाली नहीं आएगी। अब इसको चेक करने का तरीका मैं आपको बताती हूँ। 1 कप में आप ले लीजिए पानी और दाल के बैटर को उसमें ड्रॉप कीजिए। अगर वो गिरते ही ऊपर आ जाता है तो आपकी दाल एकदम परफेक्ट फिट गई है। अब दूसरी तरफ एक पैन में हम रखेंगे पानी गर्म होने के लिए। पानी गर्म होने के बाद गैस कर देंगे बंद। इसमें हम डालेंगे नमक और हींग और दोनों को मिक्स करके रख देंगे। जब बड़े हम फ्राई करेंगे, फ्राई करके इसी पानी में हम उनको रखेंगे सोक होने के लिए। दूसरी तरफ हमने रिफाइंड को भी गर्म होने रख दिया है। ध्यान रखिए आपका ऑयल जो है ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट ही होना चाहिए। अब एक एक करके अपने बड़ों को हम जितना साइज़ हम चाहते हैं उस साइज़ में इसमें ड्रॉप कर देंगे। पलट पलट के इनको सेक लेंगे और फिर इसको इसी पानी में डिप कर देंगे। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए वड़ा हमारा कितना अच्छा जालीदार बना है, अंदर तक सिक गया है, पक गया है। ये जो आप जाली देख रहे हैं ये फेंटने की वजह से इसमें आई है। इसी तरह सारे बड़े बना के हमने पानी में सोक कर लिया है। अब इसको हमने ढक के रख दिया है 20 मिनट तक। वड़ों ने भी अच्छे से नमक और हींग वाले पानी को अब्जॉर्ब कर लिया है, सोख लिया है। अब हम एक एक वड़े को अपने हाथ में लेंगे और बहुत हल्के हाथ से प्रेस करते हुए हमें उनका पानी जो है, एक्सेस वाटर को निचोड़ देना है। बहुत ज़्यादा दम नहीं लगाना वरना वड़े आपके टूट जाएंगे। हल्के हाथ से प्रेस करना है। अब ये मैंने कर्ड लिया है। कर्ड में मैंने ज़्यादा नहीं 2 चम्मच शुगर डाली है और उसको विस्क कर लिया है, अच्छे से मिक्स कर लिया है। कर्ड हमारी हो गई है स्मूथ। अब अपने बड़ों के ऊपर हम डालेंगे अपनी ये कर्ड। ध्यान रखिए दही में आप बहुत ज़्यादा शुगर मत डालिएगा, बहुत मीठा मत कीजिएगा, क्योंकि हम इसमें सौंठ की चटनी भी डालने वाले हैं जो वैसे ही बहुत मीठी होती है। तो आपके वड़े बहुत ही ज़्यादा मीठे हो जाएंगे। तो दही हमें कम मीठी ही करनी है। दही अपने वड़ों पे डाल दी है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे सौंठ की चटनी जो मैं आपको अभी बता रही थी। इस चटनी को अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें डाल दीजिए ऊपर से। इसके बाद मैं इसमें हरी चटनी भी डालूंगी जो घर में ही धनिया पुदीना की मैंने बनाई है। अब ये जितनी भी गार्निशिंग, जितनी भी चीज़ें ऊपर से डल रही है इस दही भल्ला चाट को टैंगी बनाने के लिए, ये कम्प्लीटली आपके ऊपर डिपेंडेंट है कि कौन सी चीज़ आपको कम और ज़्यादा रखनी है। अगर आपको मीठा ज़्यादा खाना है तो आप सौंठ की चटनी ज़्यादा डालिए। अगर आपको थोड़ा और स्पाइसी चाहिए तो आप हरी चटनी ज़्यादा डालिए। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है आपके टेस्ट के हिसाब से। हरी चटनी डालने के बाद मैं एक क्रंच के लिए इसमें ऊपर से डालूंगी बूंदी। कई लोग इसमें नायलॉन सेव भी ऊपर से डालते हैं, बट मुझे इसमें बूंदी का फ्लेवर पसंद है इसलिए मैं इसके ऊपर बूंदी डाल रही हूँ। देखिए कितनी कलरफुल और कितनी अच्छी लग रही है हमारी दही भल्ला चाट। बट अभी ये ख़त्म नहीं हुआ, अभी और गार्निशिंग बाकी है। ये चाट मसाला और जीरा पाउडर दोनों मिक्स है, वो मैंने ऊपर से इसके डाल दिया है। ये थोड़ा और टैंगी बनाएगा हमारी दही भल्ला चाट को। ये है जिंजर जूलियंस, अदरक के लच्छे जो मुझे पसंद है दही भल्ला चाट में, तो वो मैंने डाल दिए हैं। कम्प्लीटली ऑप्शनल है। यहाँ पे मैंने डाले हैं अनार दाना, ये भी कम्प्लीटली ऑप्शन है। जैसा जिसका टेस्ट आप वैसी ही चीज़ें ऊपर से ऐड करते जाइए। थोड़े से मैं इसमें चिली फ्लेक्स भी ऐड करूँगी।
बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है हमारी दही भल्ला की चाट, और यकीन मानिए इस जितनी अच्छी दिख रही है उससे ज़्यादा अच्छी थी ये खाने में। दही भल्ला चाट हमारी बनके हो गई है एकदम रेडी। अब हम इसको करेंगे सर्व। जो थोड़ी मेहनत और टाइम लगा ना वो इस दाल को सिर्फ और सिर्फ फेंटने में लगा, अदरवाइज़ ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। आप लोग अगर चाहें तो चुकंदर के लच्छे भी इसमें ऊपर से डाल सकते हैं कलर के लिए और एक अलग फ्लेवर के लिए। रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।